तो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम हरसिंह चंदेल है और आप सबका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल क्यूबिक क्यूब में। तो मैंने आपको अपने प्रीवियस वीडियो में रूबिक क्यूब का सेकंड लेयर, फर्स्ट लेयर और कुछ बेसिक नॉलेज दिया था। उन सब वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इस वीडियो में मैं आपको क्यूब का थर्ड लेयर बनाना सिखाऊंगा। तो इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, हमारे रूबिक क्यूब को मैं यहाँ पे स्क्रैम्बल कर चुका हूँ। और आपको क्यूब के थर्ड लेयर बनाने से पहले कुछ बातों को आपको ध्यान में रखना चाहिए। जैसे हमें थर्ड लेयर में सबसे पहले हमें क्रॉस बनाना होता है, येलो क्रॉस। तो फिर हम वो येलो क्रॉस बिल्कुल सेम टू सेम वैसे ही बनाना है जैसे हम वाइट में बनाते थे। मगर बस फ़र्क इतना होगा कि जब हम वाइट में क्रॉस बनाते थे तब कोई भी ब्लॉक, कोई भी पाथ कहीं पे भी चला जाए, हमें फ़र्क नहीं पड़ता था। मगर जब हम थर्ड लेयर में क्रॉस बनाएंगे तो हमें ये चीज़ ध्यान रखना होगा कि थर्ड लेयर में क्रॉस बन भी जाए और ये सारा ब्लॉक्स अपने करेक्ट पोजीशन पे हो। तो मैं आपको एक बार बता देता हूँ। बेसिकली हमें थर्ड लेयर में करना क्या होगा, टोटल चार चीज़ हमें करना होगा। पहले क्रॉस बनाना होगा, येलो क्रॉस। फिर उसके एज पीस को उसके सेंटर पीस से मैच करवाना होगा। फिर हमें कॉर्नर पीसेस को उनके करेक्ट पोजीशन पे लाना होगा। और जब वो सब करेक्ट पोजीशन पे आ जाएंगे तो फिर हमें उनको मतलब कलर ओरिएंटेशन उनका सही करना होगा। मतलब येलो को हमें ऊपर लाना होगा। और उन ये चार सिचुएशन है और इन चारों के अंदर भी दो तीन सिचुएशन होता है, मैं आपको साथ के साथ बताते जाऊंगा। तो सबसे पहले हमें एक क्रॉस बनाना होगा। तब इस क्रॉस बनाने में भी तीन सिचुएशन है। पहला एक डॉट आएगा और दूसरा आपके पास आएगा एक एल और तीसरा आएगा माइनस और चौथे में आपका डायरेक्ट बन जाएगा। डायरेक्ट बना हुआ होगा तो वो तो बहुत ही अच्छा होगा। मगर अगर मान लीजिए आपको सबसे पहले आपका डॉट आता है तो एल्गोरिदम बहुत ही ईजी है। स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा होगा। सबसे पहले आपको कोई भी अपना फेस कर लेना है। जैसे मैं अभी ऑरेंज को चूज किया हूँ और यहाँ से एल्गोरिदम करना है एफ आर यू आर प्राइम यू प्राइम एफ प्राइम। तो ये एल्गोरिदम से देख सकते हैं आपका एल बन चुका है। और जब आपका एल बन जाएगा तो फिर आपको ऐसे पकड़ना है, उल्टा है। जैसे सीधा एल ऐसे होता है, आपको उल्टा एल पकड़ना है। एक आपका लेफ्ट साइड में होना चाहिए, बिल्कुल सीधा जाना चाहिए। और वापस यही एल्गोरिदम आपको करना होगा, एफ आर यू आर प्राइम यू प्राइम एफ प्राइम। तो इस एल्गोरिदम से आपका एक माइनस भी बन चुका है। और अब आपको वापस यही एल्गोरिदम रिपीट करना होगा। मतलब ऐसा ज़रूरी नहीं आप क्यूब को रेड साइड से करें तब रेड के, मैं इसको घुमा भी सकता हूँ। मगर आपको ध्यान रखना होगा, आपको क्यूब को जो आपका माइनस होगा उसको ऐसे हॉरिजॉन्टली पकड़ना है, वर्टिकली नहीं पकड़ना, वरना क्यूब वापस बिगड़ जाएगा थर्ड लेयर। तो आपको हॉरिजॉन्टली पकड़ना है और वापस ये एल्गोरिदम करना होगा, एफ आर यू आर प्राइम यू प्राइम एफ प्राइम। तो फिर हमारा आप जैसा देख सकते हैं कि हमारा एक येलो क्रॉस बन चुका है। और अब हमारा दूसरा स्टेप था उनके एज पीसेस को मैच करना होगा। तो फिर यहाँ पे भी आपको दो सिचुएशन मिलेगा। जैसे पहला सिचुएशन है कि आपका कोई भी दो एच पीस मैच होगा। मतलब आप एक बार घुमा के देख लीजिए, ये देखिए ग्रीन और ऑरेंज, ये आपका पहले से मैच है। तो फिर आपको पहले से मैच है तो फिर आपको एक सीधे एल में पकड़ना होगा। मतलब जो तो आपका मैच होगा उसको सीधा एल में पकड़ना होगा। मतलब एक राइट साइड में होना चाहिए और एक आपका सामने में होना चाहिए, बिल्कुल सीधा। और आपको ये एल्गोरिदम करना होगा, आर यू आर प्राइम यू आर टू यू आर प्राइम। तो फिर इस एल्गोरिदम से आपको फिर एक बार मैच करके देखना होगा। तो इस एल्गोरिदम से आपका ये सारा एज पीस उनके करेक्ट सेंटर पीस से मैच हो जाएगा। और आपका यहाँ पे जो दूसरा सिचुएशन आएगा, पहले सिचुएशन में आपका एक एल में मैच था और इस सिचुएशन में आपका एक माइनस में मैच होगा। मतलब ये ग्रीन मैच है और इसका अपोजिट कलर ब्लू मैच है। आप घुमा के भी देख लीजिए, आपका इसमें रेड मैच है
और ऑरेंज मैच है, तो ऐसे माइनस में कोई भी मैच होगा। तो फिर इसको करने के लिए वापस क्यूब को ऐसे हॉरिजॉन्टली पकड़ना है, जो दो मैच होगा, और ये एल्गोरिदम वापस यही जो पिछले में लगाए थे वही करना है, आर यू आर प्राइम यू आर टू यू आर प्राइम। तो अब आप एक बार मैच करके देख लीजिए। देखिए अब आपका वापस ऐसे ही एल में मैच हो गया, ग्रीन ऑरेंज। तो एक को राइट में रखे, एक सामने में होना चाहिए। अब वापस यही एल्गोरिदम, आर यू आर प्राइम यू आर टू यू आर प्राइम। उसके बाद आप मैच करके देख लीजिए, सारा एज पीस मैच हो गया उनके सेंटर पीस से। और अब आपका नेक्स्ट स्टेप है, मतलब थर्ड स्टेप है कि कॉर्नर पीसेस को करेक्ट पोजीशन पे लाना। तो या तो आपको कोई भी एक कॉर्नर पीस उनके करेक्ट पोजीशन पे पहले से मिलेगा, या लक अच्छा हुआ तब चारों भी मिलेगा, या फिर एक भी नहीं मिलेगा। तो मेरे इस केस में मुझे एक भी नहीं मिला। तो फिर एक भी नहीं मिला तो आप किसी भी कलर को अपने फेस में पकड़ लीजिए। जैसे मैं ग्रीन को अपने सामने में पकड़ता हूँ, अपना फेस ग्रीन बनाता हूँ। और अब यहाँ से आप ये वाला एल्गोरिदम कीजिए, आर यू प्राइम एल प्राइम यू आर प्राइम यू प्राइम एल। तो अब आप एक बार वापस एज पीस सेंटर पीस मैच कर दीजिए। अब आप एक बार देख लीजिए, जैसे ये वाला है रेड ब्लू येलो, ये अपने करेक्ट पोजीशन पे है, क्योंकि इसको बस कलर ओरिएंटेशन कहते हैं। बाकी ये कलर पीस अपने करेक्ट पोजीशन पे है, बाकी कोई भी नहीं है। तो फिर जो पीस अपने करेक्ट पोजीशन पे होगा उसको लेफ्ट साइड में रखिए, लेफ्ट साइड में होना चाहिए। और ये वाला एल्गोरिदम वापस कीजिए, आर यू प्राइम एल प्राइम यू आर प्राइम यू प्राइम एल, मैच कर लीजिए। और ये देखिए आपका ये एक सारा कॉर्नर पीस अपने करेक्ट पोजीशन पे आ गया। आपको ये या तो एक बार करना होगा, नहीं तो मैक्सिमम 2 टाइम्स करना होगा। और जब ये आपका सामने में सब आ चुका है अपने करेक्ट पोजीशन पे, और अब आपका लास्ट स्टेप बाकी है इनका कलर ओरिएंटेशन ठीक करना, मतलब कि येलो को टॉप में लाना। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, पहले क्यूब को ऐसे टर्न कर देना होगा 180 डिग्री, मतलब वाइट को अपना ऊपर ले आना होगा। उसके बाद कोई भी अपना फेस कर लीजिए, फेस बना लीजिए जिसका ये पहले से मतलब गलत हो। जैसे मेरे में ये चारों येलो पीस का कलर ब्लॉक्स हमें येलो पीस फेस मतलब ऊपर लाना होगा। आपके साथ क्या हो सकता है, या तो 2 होगा या फिर एक भी नहीं होगा, या ऐसे मतलब एक होगा, कुछ भी हो सकता है। तो फिर जैसे मेरे में एक भी नहीं है, तो जो हमें पीस सही करना है उसको अपने राइट साइड में रख लीजिए और ये वाला एल्गोरिदम कीजिए, आर यू आर प्राइम यू प्राइम। और ये करते हुए आपको ये भी देखना है कि जब आपका येलो यहाँ नीचे आ जाए तो आपको इस पीस को घुमा देना है। मैं दिखाता हूँ, आर यू आर प्राइम यू प्राइम आर यू आर प्राइम यू प्राइम आर यू आर प्राइम यू प्राइम। तो ये देख लीजिए आपका येलो पीस नीचे आ गया। तो अब जब ये अपने करेक्ट पोजीशन पे आ गया तो इसको एक बार चेंज कर दीजिए। अब वापस कीजिए, आर यू आर प्राइम यू प्राइम आर यू आर प्राइम यू प्राइम। तो ये करने से ये भी अपने करेक्ट पोजीशन पे आ गया। तो एक बार वापस इस पीस को टर्न कर दीजिए और ये कब वापस कीजिए, आर यू आर प्राइम यू प्राइम आर यू आर प्राइम यू प्राइम। ये देखिए आ गया। अब लास्ट टाइम टर्न कीजिए, आर यू आर प्राइम यू प्राइम आर यू आर प्राइम यू प्राइम। तो आप देख सकते हैं हमारा ये पूरा क्यूब सॉल्व हो चुका है। आपको इसमें मेन लास्ट जो एल्गोरिदम था आर यू आर पी एम यू प्राइम, उसमें ज़्यादातर मतलब शुरू में गलत होता है, क्योंकि अगर उसमें हम एक भी कोई मतलब नहीं करेंगे तो हमारा पूरा क्यूब बिगड़ जाएगा। तो उसमें थोड़ा ध्यान रखना होता है। तो बस इस वीडियो में इतना ही था। मैं आपको अपने आगे आने वाले वीडियो में कई सारे क्यूब को सॉल्व करके दिखाऊंगा। मैं आपको कुछ डेमो के लिए दे देता हूं। जैसे मैं आपको अपने आगे आने वाले वीडियो में ये मास्टर मॉर्फिक्स क्यूब सिखाऊंगा। और भी कई सारे क्यूब है मेरे पास, वो मैं बाद में करूंगा।
तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।